आपके पास पोको C55 या C51 या C50 है तो उसके अंदर आप कीबोर्ड वाइब्रेशन एंड साउंड को किस तरह से ऑफ कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पर कोई भी कीबोर्ड होता है हम टाइप करते हैं तो यहाँ पर आप देखते हो मेरा ये क्या साउंड शो हो रहा है, इससे बहुत जनों को परेशानी भी होती है। तो आप इसको किस तरह से ऑफ कर सकते हो। इसको ऑफ करने के लिए आपको यहाँ पर एक कीबोर्ड के बगल में एक आइकन शो रहा होगा, इस पर क्लिक करने के बाद सेटिंग पे क्लिक कर देना। जैसे सेटिंग पे क्लिक करोगे प्रेफरेंसेस का ऑप्शन शो होगा, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन शो हो जाएगा साउंड ऑन की फ्रेश। जैसे इसको आप ऑफ करोगे तो यहाँ पर आप देखते हो यहाँ पर जो कि साउंड तो ऑफ हो गया, लेकिन वाइब्रेशन में हमारी अभी भी वो कीबोर्ड के अंदर हैगी। तो उसको भी ऑफ करने के लिए आपको करना क्या है, इसी पहले आइकन पे क्लिक करना है, सेटिंग के आइकन पे क्लिक करने के बाद प्रेफरेंसेस पे जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन शो हो जाएगा वाइब्रेशन। जैसे इस पर क्लिक करोगे आप इसको डिफ़ॉल्ट पे करके ओके कर दीजिए। जैसे आप इसको करोगे तो आप देखते हो यहाँ पर मैं टाइप कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये वाइब्रेशन भी ऑफ हो गई है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में वाइब्रेशन एंड साउंड को ऑफ़ कर सकते हो। अगर आपको ऑफ करना ऑन करना हो तो उस तरह से ही कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।